हेलो फ्रेंड्स, किड्स वर्ल्ड में आप सबका स्वागत है। आज हम बहुत ही स्पेशल टॉपिक को देखने वाले हैं क्योंकि जो नए पेरेंट्स होते हैं उन्हें हमेशा इस टॉपिक से गुजरना ही पड़ता है। इसीलिए मैंने बहुत सारा टाइम देके और अच्छे से बेबी का हेल्थ स्टडी करके ये टॉपिक बनाया है और मैंने मेरे कुछ अनुभव भी बताए हैं। ये स्पेशल टॉपिक का नाम है न्यूबॉर्न के बेस्ट 15 होम रेमेडीज फॉर कोल्ड एंड कफ, सर्दी खांसी जुकाम पे घरेलू उपचार। बच्चों में सर्दी खांसी ये बहुत ही कॉमन इन्फेक्शन होता है क्योंकि उनकी इम्यूनिटी सिस्टम अब अभी तक डेवलपिंग मोड में होती है क्योंकि वो पूरी विकसित हुई नहीं होती। इसीलिए उन्हें साल भर में बहुत बार सर्दी खांसी होना हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और न्यूबॉर्न के लिए तो ये पूरी दुनिया ही नहीं होती है, उसे इन्वायरमेंट में होने वाले बदलाव बहुत ही जल्दी न्यूबॉर्न के लिए अफेक्ट कर सकते हैं। इसीलिए नवजात शिशु की एक्स्ट्रा केयर करना बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि वो सिर्फ नेचुरल होम रेमेडीज से ही कोल्ड कफ के अगेंस्ट फाइट कर सकते हैं। और बहुत सारे डॉक्टर भी ये सजेस्ट करते हैं कि आप एक्सेसिव मेडिसिन की वजह से अवॉइड करना चाहिए और उनकी जगह आप नेचुरल होम रेमेडीज़ को ही ज़्यादा प्रेफरेंस देना चाहिए। नवजात शिशु के लिए ब्रेस्ट फीडिंग यही सबसे पहली महत्वपूर्ण होम रेमेडी हो सकती है। बच्चों को कम कम और थोड़ी थोड़ी देर बाद माँ का दूध पिलाना बहुत सही रहेगा क्योंकि इससे उन्हें हाइड्रेटेड रहने में मदद हो जाएगी और बच्चों के नाक से जो पानी जाता है वो माँ के दूध से रिकवर हो जाता है और इससे उनका शरीर का तापमान भी बनाए रखने में मदद होती है। माँ का दूध रोगाणु, वायरस और बैक्टीरिया के खिलाफ प्रतिरक्षा बनाने में भी बच्चों को मदद करता है। और दूसरी रेमेडी ये है कि माँ का दूध शिशु के नाक में थोड़ा सा निचोड़े। आप माँ का दूध एक ड्रॉपर में लेके बच्चों के नाक में 1 या 2 बूंद डाल सकते हैं। इससे क्या होगा कि बच्चों को सर्दी से जल्दी ठीक होने में मदद हो जाएगी। आप ये उपचार तभी यूज करें जब बच्चों को सर्दी से बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होती होंगी, अन्यथा आप दूसरे घरेलू उपचार से उपयोग करके आपका प्रयास कर सकते हैं। शिशु को सलाइन नाजल स्प्रे यूज़ करना ये बहुत ही अच्छा सही तरीका रहेगा और वो कैसे शिशु को देना है ये मैंने वीडियो डाली है, वो आप ध्यान से देखिए और उसी तरह से आपके बच्चों को ये सलाइन नाजल स्प्रे यूज़ कर सकते हैं। यह नाजल स्प्रे मार्केट में कम कीमत में और इजीली अवेलेबल है। इससे क्या होगा कि बच्चों की बंद नाक को अच्छे से राहत मिलेगी और यह आसानी से बच्चों को सांस लेने में मदद भी करेगा। होममेड सलाइन सॉल्यूशन यानी हम घर पे भी सलाइन नाजल स्प्रे बना सकते हैं, लेकिन कंपैरिजन किया सलाइन नाजल स्प्रे से और घर में बनाए वाले स्प्रे से तो मैं ज़्यादा प्रेफरेंस सलाइन नाजल स्प्रे से ही दूंगी जो बाज़ार में मिलता है। आप घर पे बनाए वाला स्प्रे इन केस ऑफ एनी इमरजेंसी में ही यूज़ करें। ये बनाने के लिए आपको वार्म फिल्टर्ड वाटर यानी पानी 8 चम्मच लगता है और उसमें नमक आधा चम्मच डालिए। ये सॉल्यूशन आप एक ड्रॉपर में लेके बच्चे की बंद नाक में 1 या 2 बूंद डालिए तो उसकी बंद नाक खुल जाएगी और उसे सांस लेने में बहुत अच्छे से मदद हो जाएगी। कीप बेबीज हेड एलिवेटेड यानी शिशु का सिर सर्दी के दिनों में थोड़ा ऊंचा रखे। बंद नाक या सर्दी से पीड़ित होने पर शिशु को ठीक से सो नहीं पाते, इसलिए हम उन्हें तकिया या कुशन की मदद से उनका सिर थोड़ा ऊपर उठा के उनकी बेचैनी को कम कर सकते हैं। और बहुत सारी नींद लेना ये सर्दी में बहुत सबसे अच्छा इलाज रहेगा। ऑयल मसाज यानी तेल मालिश, इससे क्या होगा सर्दी में बच्चों को अच्छे से राहत मिलती है। गर्म यानी थोड़ा गुनगुना हुआ सरसों या नारियल के तेल की हल्की मालिश से बच्चों को सर्दी और खांसी में बहुत राहत मिलेगी। धीरे से बच्चे के सीने, पैरों, कान के पीछे की तरफ से मालिश करें। यह बच्चे की अवरुद्ध नाक खोल देगा और उन्हें सांस लेने में मदद हो जाएगी। आप ड्रमस्टिक की पत्तियों के साथ नारियल का तेल गर्म कर सकते हैं या आप कुछ तुलसी की पत्तियां भी उसमें जोड़ सकते हैं। इससे क्या होगा, थोड़ा ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा।
लाइट स्टीम यानी हल्की भाप, बच्चों को हल्की भाप कैसे देते हैं वो देखेंगे। अवरुद्ध यानी बंद नाक, छाती की भीड़ सर्दी से राहत प्रदान करने के लिए शिशु को भाप लेना बहुत ही स्वाभाविक है। डायरेक्ट गर्म पानी से आने वाली स्टीम तो हम शिशु को नहीं दे सकते, इसीलिए हम बाथरूम में गीजर ऑन करके कुछ देर गर्म पानी का नल या शावर चलाकर रखे तो बाथरूम में बहुत सारी स्टीम इकट्ठा हो जाएगी। और जब हमें लगेगा कि बाथरूम पूरी स्टीमी हो गई है, तब हम अपने गोद में बच्चों को लेके 10 या 15 मिनट तक बाथरूम में बैठ सकते हैं। इससे क्या होगा कि बच्चों की बंद नाक खुल जाएगी और उन्हें सर्दी से राहत मिलेगी। लहसुन और अजवाइन की धुनी बच्चों को कैसे देनी है वो आप वीडियो में देखिए, और अपने बच्चों के लिए भी सेम उसी तरीके से आप अजवाइन की धुनी दे सकते हैं। लहसुन जीवाणुरोधी गुणों के साथ एक बहुत ही शक्तिशाली दवा है, और अजवाइन तो वायरस और बैक्टीरिया को मार देता है। लहसुन और अजवाइन का धुआं बच्चों के लिए बहुत ही अद्भुत काम करता है। बच्चों की बंद नाक बहुत ही जल्दी खोल देता है और उन्हें सांस लेने में अच्छे से मदद होती है। बच्चों को जब बहुत ही एक्सट्रीम कंडीशन में ही, बहुत ही ज्यादा सर्दी होने पे ही आप इस उपाय का आप उपयोग करें। हर्बल स्मोक यानी औषधि वनस्पतियों से धुआं बनाना। पारंपरिक और आयुर्वेदिक पद्धति जिसमें लहसुन, लौंग, अजवाइन, जैशमद, नीलगिरी के पत्ते को कोयले के जैसा काला होने तक जलाकर उसका धुआं बनाया जाता है। ये सब धुआं बनाने के लिए आप इनमें से किसी भी 3 का उपयोग कर सकते हैं। ये धुआं हमेशा बच्चों के कमरे में किया जाता है, जिससे क्या होगा कि ये धुआं पूरे कमरे में फैल जाएगा और बच्चों को सर्दी और खांसी से छुटकारा मिलेगा। अजवाइन पोटली यानी हॉट पैक। अजवाइन पोटली बच्चों के लिए कैसे यूज करना चाहिए ये आप वीडियो में देखिए, और अपने बच्चों के लिए भी उस तरह आप यूज कर सकते हैं। अजवाइन की पोटली की तरह आप लौंग और लहसुन यूज करके भी उनकी भी पोटली बना सकते हैं, और बच्चों के लिए उसका भी सेक बहुत अच्छा रहेगा। पोटली से निकलने वाली महक या धुआं सर्दी और खांसी से बच्चों को तुरंत ही राहत देता है। इम्पॉर्टेंट नोट यानी सुनिश्चित करें कि पोटली बहुत गर्म नहीं होनी चाहिए, उससे बच्चों को नुकसान पहुंच सकता है। वार्म क्लॉथ प्रेस यानी गरम कपड़ा। गरम कपड़े का यूज करके हम बच्चों को कैसे सेकना चाहिए वो देखिए। पहले आप एक सूती कपड़ा ले और उसे आप प्रेस से प्रेस करें, नहीं तो आप गरम तवा पर रख के सूती कपड़े को थोड़ा गरम कर ले, और हमेशा पहले कपड़े को अपने हाथ पर रख के उसका तापमान जांच करें, और फिर धीरे से बच्चे के सीने पर, पीठ पर और माथे पर उसका शेक दे, जिससे क्या होगा कि बच्चों को सर्दी और खांसी से राहत देने में मदद हो जाएगी। टर्मरिक यानी हल्दी। हल्दी बहुत सारे इलाजों पे एक अच्छी सी शक्तिशाली दवा है, और बच्चों को उसका कैसे यूज करें वो आप वीडियो में देखिए।
पे लगाई वाली हल्दी की पेस्ट 2 या 3 घंटे के बाद धो ले। हल्दी से निकलने वाली गर्मी बलगम को पतला करने में मदद करेगी और इससे आसानी से बाहर निकलने देगी। हल्दी एक पुराने उपाय में से एक उपाय है जो सर्दी और खांसी में तुरंत राहत देता है। डिफ्यूज इसेंशियल ऑयल इन अ रूम, यानी आवश्यक तेल रूम में फैलाए। इसका सही तरीका मैंने बताया है, वो आप देखिए। इसेंशियल ऑयल यानी आवश्यक तेल पौधों के अर्क होते हैं और वो जड़ों, पत्तियों, फूलों, तनों इनका मिश्रण मिला के बनाए जा सकते हैं। बच्चों के लिए बाजार में बहुत सारे आवश्यक तेल है, लेकिन बच्चों के लिए जब उनका नाक बंद होता है, सर्दी होती है, तब स्पेशली देवदार, लौंग, नीलगिरी, अदरक, नींबू, पेपरमिंट, सैंडलवुड यानी चंदन, इससे बनाए वाले ही इसेंशियल ऑयल यूज करें। ये इसेंशियल ऑयल पानी में 1-2 बूंद मिला के वो अच्छे परिणामों के लिए एक डिफ्यूज़र में डालें और वो डिफ्यूज़र बच्चों के कमरों में रखें, यानी उससे निकली हुई धुआं पूरे रूम में फैलेगा और बच्चों को सर्दी खांसी से तुरंत आराम मिलने में मदद हो जाएगी। लॉट्स ऑफ रेस्ट, यानी सर्दियों के दिनों में बच्चों को ज़्यादा नींद लेनी ये बहुत ज़रूरी होती है। पर्याप्त आराम बच्चों को इन्फेक्शन से तेजी से लड़ने में मदद करता है और आरामदायक यानी कंफर्टेबल और कोजी प्लेसेस पे बच्चों को सुलाने से उन्हें बहुत सारा आराम मिलेगा और जल्दी से ठीक होने के लिए उनको बहुत सारी नींद लेनी बहुत ज़रूरी होती है। डॉक्टर रिकमेंडेड करते हैं कि नवजात शिशु के लिए 14 से 17 घंटे तक उसने सोना चाहिए। पेरेंट्स के लिए महत्वपूर्ण सूचना, स्तनपान करने वाली माताओं को बच्चे के लिए ठीक होने तक ठंडे भोजन से बचना चाहिए। एक ही दिन में इन सभी उपायों की कोशिश न करें। एक बच्चे के लिए जो काम करता है वह दूसरे के लिए करेगा ही, ये हम नहीं बता सकते। अपने बच्चे का निरीक्षण करें और देखें कि वह प्रत्येक उपाय पर कैसे प्रतिक्रिया करता है। ये सब मैंने 15 उपाय जो बताए हैं वो सब आप दिन में केवल 1 या 2 बार ही करें और लगातार 2 या 3 दिनों से अधिक न करें। और ये उपाय आप ज़्यादातर सुबह और शाम के समय करेंगे तो बच्चों के लिए ज़्यादा इफेक्टिव रहेंगे। सर्दी और खांसी में बच्चों को कभी कभी बहुत ज़्यादा बुखार आता है तो आप इग्नोर मत कीजिए, आप उसके लिए डॉक्टर का सलाह लीजिए। और मैंने जो उपाय बताए उसमें से बच्चों को कौन से इससे एलर्जी होती होंगी तो आप वो वाला उपाय बच्चों के लिए यूज़ मत कीजिए। आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन सब अच्छी लगी होंगी, टिप्स पसंद आए होंगे तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और मेरी ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी तो आपके दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।